तो दोस्तों हमारा आज ये देख सकते हैं जेसीबी हमारी लोड हो रही है। मतलब कि लकड़ियाँ लेके तैयार बिल्कुल रेडी एकदम। तो इसको लकड़ियाँ में मतलब फुल कर देते हैं हम। तो ये हमारी लकड़ियाँ इकट्ठी होकर के और देख सकते हैं हम इसका एक वीआईपी पुल बनाएंगे। तो जुड़ रही है वीडियो में पूरी दिखाते हैं हम पुल बना के। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को कर दें सब्सक्राइब फटाफट से। तो अब चलते हैं हम लेकर के अपनी जेसीबी को। वाह वेरी नाइस, देख सकते हैं चल रही है हमारी जेसीबी और किस तरीके चल रही है। हाँ तो ये आगे को चलती है। तो ये फंस चुकी है हमारी और ये फंस चुकी है हमारी जेसीबी। निकलने रही बिल्कुल भी यहाँ से। हम ट्रैक्टर को लेके आते हैं खींचने के लिए इसको। तो देख सकते हैं हमारा ट्रैक्टर आ चुका है इसको निकालने के लिए। तो इसको करते हैं बैक ट्रैक्टर को और पीछे से लगाते हैं ताकत, जो कि जल्दी आसानी से निकलेगी। देख सकते हैं ओ वाह ये निकल गई। वाह निकल चुकी है हमारी जेसीबी। ट्रैक्टर को क्या हुआ, ट्रैक्टर भी आ चुका है हमारा। जेसीबी तैयार हमारी हो चुकी है। वाह वेरी नाइस, देख सकते हैं किस तरीके से चल रही है जेसीबी हमारी। ये आ चुकी है हमारी जेसीबी यहाँ पर। देख सकते हैं हमारी जेसीबी बिल्कुल खड़ी हो चुकी है यहाँ पर। तो इसको हम हटा देते हैं, बनाते हैं हम अपना पुल यहाँ पे। अब इसको लकड़ी उतारते हैं यहाँ से। वाह वेरी नाइस, वेरी नाइस। वाह चैन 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 चैन। वाह देख सकते हैं ये हमारी लकड़ियाँ यहाँ पे आ चुकी हैं और अभी और ज़रूरत है लकड़ी की। हम लकड़ी लेने जाते हैं। तो अब कौन से बाइकर को लेके जाएं, तो देख सकते हैं बाइकर बहुत ज़्यादा खड़े हैं हमारे। किसको लेके जाएं, तो हम जेसीबी को ही लेके जाएंगे या फिर ट्रैक्टर को। नहीं जेसीबी को लेके चलते हैं फिर से। तो चलो जेसीबी को लेकर के हम ठेन ठेन ठेन। वाह हमारी आ चुकी है और हमारी लकड़ी बिल्कुल तैयार है। पहली लकड़ी, दूसरी और यहाँ बहुत ज़्यादा लकड़ी है, तीसरी, चौथी। तो जल्दी जल्दी भर लेते हैं इसको हम।